क्या हमारे बेसिक कुरकुरे को सेजवान चटनी में डिप करके खाने पे ज्यादा टेस्ट आएगा या फिर ये सेजवान वाले कुरकुरे खाने में ज्यादा टेस्ट आएगा? आइए पता करते हैं। तो सबसे पहले हम ट्राई करेंगे ये चिंग्स सेजवान वाले कुरकुरे। तो आइए इसको टेस्ट करते हैं। इसको खाने में ना थोड़ी थोड़ी मिर्च, थोड़ी क्या मतलब आफ्टर टेस्ट बहुत ज्यादा मिर्च आ रही है। अब इसको हम सेजवान चटनी में डिप करके खाने वाले हैं। ये वाले ज्यादा बेटर है भाई। इन दोनों को अगर चटनी में मिला के खाया जाए ना, ये मुझे ज्यादा टेस्ट दे रहे हैं कंपैरेटिवली इसके। ऐसी और मजेदार वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।